हेलो गाइस, आपको पता है एक बर्तन में हम थोड़े से चावल डालेंगे, थोड़ी सी अरहर की दाल डालेंगे और मूंग की दाल डालेंगे। इनको सभी को अच्छे से मिला के वॉश कर लेंगे। फिर हमने एक कुकर रख दिया है, उसमें थोड़ा सा तेल डालना है और जीरा डालना है और राई डालनी है और कड़ी पत्ता डालना है। सभी को तड़काना है अच्छे से और प्याज डालनी है और टमाटर और सभी को अच्छे से मिलाना है गाइस। फिर पानी डाल देना है, फिर मसाले डाल देना है, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर और नमक डालना है गाइस। और फिर अच्छे से सभी को मिलाना है। फिर हम एक सीटी आने पर खोल के देखते हैं कि हमारा क्या बना है गाइस। ये हमारी खिचड़ी बन के रेडी है गाइस, बहुत ही टेस्टी है, ट्राई ज़रूर करना।